मैं अब पहाड़ों में रहता हूँ। यहाँ जिंदगी थोड़ी धीमी है पर सुकून है। यहाँ लोगों की दौड़ नहीं है पर लोगों में प्रेम बहुत है। ब्रांड की चिंता नहीं और सबसे जरूरी गर्मी नहीं। जिंदगी मुश्किल है पर शहरों जितनी नहीं। तुम्हें मन होगा कुछ पल मशीनों से हटकर जिंदगी को महसूस करने का, तो सुनो यार, घर चले।